यह है पैरट, जिसे बच्चों हिंदी में बोला जाता है तोता। यह है कॉक, कॉक को हिंदी में बोला जाता है मुर्गा। बच्चों ये है हैन, हैन को हिंदी में बोला जाता है मुर्गी। यह है क्रो, जिसे हिंदी में बोला जाता है कोआ। यह है स्वान, जिसे हिंदी में बोला जाता है हंस। यह है बच्चों वुड पीकर, जिसे हिंदी में बोला जाता है कटफोड़वा। यह है आउल, जिसे हिंदी में बोला जाता है उल्लू। यह है पार्ट्रिज, जिसे हिंदी में बोला जाता है तीतर। यह है बैट, जिसे हिंदी में बोला जाता है चमगादड़। यह है ब्लू जे, जिसे हिंदी में बोला जाता है नीलकंठ। यह है बुलबुल, जिसे बच्चों हिंदी में बोला जाता है बुलबुल। यह है स्पैरो, जिसे बच्चों हिंदी में बोला जाता है गोरेया। यह है ऑस्ट्रिच, जिसे हिंदी में बोला जाता है शुतुरमुर्ग। यह है ईगल, जिसे बच्चों हिंदी में बोला जाता है चील। यह है स्वान, स्वान को बच्चों हिंदी में बोला जाता है हंस। यह है कुकू, जिसे बच्चों हिंदी में बोला जाता है कोयल। यह है वल्चर, जिसे हिंदी में बोला जाता है गिद्ध। यह है डव, जिसे बच्चों हिंदी में बोला जाता है फाख्ता। यह है फ्लामिंगो, बच्चों इसे हिंदी में बोला जाता है राजहंस। यह है वुड पीकर, जिसे हिंदी में बोला जाता है कटफोड़वा। यह है कोयल, बच्चों जिसे हिंदी में बोला जाता है बटेर। यह है पार्ट्रिज, जिसे बच्चों हिंदी में बोला जाता है तीतर। यह है पीकॉक, इसे हिंदी में बोला जाता है मोर। यह है मैना, जिसे हिंदी में बोला जाता है मैना। यह है क्रैन, जिसे बच्चों हिंदी में बोला जाता है सारस। यह है किंगफिशर, इसे हिंदी में बोलते हैं राम चिरैया।